बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम भाई, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। तो आप देख रहे हैं तैयब 80 ऑटो यूट्यूब चैनल। तो जी हाँ दोस्तों, आज हम आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। तो अगर आपकी बाइक वाटर सर्विस करवाते हैं तो बाइक स्टार्ट नहीं होती, या बारिश का पानी की वजह से आपकी बाइक स्टार्ट नहीं होती, तो आपको प्लग होल्डर के बारे में बताने जा रहे हैं। तो आप वीडियो को देखेंगे, आपको वीडियो का फ़ायदा होगा। तो इसका जो मेन मकसद आपको बताने जा रहे हैं, बाइक मिसिंग करती है तो आपने करना क्या है, आसान सा काम है। तो आपने वीडियो को पूरा देखना है, इंशाल्लाह ताला आपको वीडियो का फ़ायदा भी होगा और वीडियो को समझ भी आएगी। तो चलते हैं हम अपने टॉपिक की तरफ। तो जी हाँ दोस्तों, ये है गाड़ी की प्लग कोयल। और जो ये गाड़ी का प्लग होल्डर होता है, ये एक छोटा सा नुक्सा होता है। इसकी वजह से गाड़ी में कई ख़राबियाँ पेश आती हैं। गाड़ी मिसिंग भी करती है। मिसिंग जब करती है तो इसमें और गाड़ी झटके लगाना शुरू कर देती है और पेट्रोल भी ज़्यादा इस्तेमाल करती है। तो होल्डर जब शॉर्ट होता है, उसका आपको तरीका बताऊंगा, आप किस तरह पहचान सकेंगे कि होल्डर ख़राब हो चुका है या शॉर्ट हो चुका है। और आपको होल्डर न्यू कौन सा लगाना चाहिए, होल्डर जो वाटर प्रूफ है आपको वो लगाना चाहिए, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले हम इस होल्डर को उतार लेते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, ये हमारे पास होल्डर है जो हमने बाइक से अभी उतारा है। तो जब यहाँ से प्लग कोयल एडजस्ट होती है, यहाँ से जब आप बाइक की वाटर सर्विस करवाते हैं, वाटर सर्विस के दौरान यहाँ पर से पानी चला जाता है तो इसके अंदर जंग लग जाता है। जंग की वजह से बाइक मिसिंग करना शुरू कर देता है और जब स्टार्टिंग ख़राब हो जाती है, स्टार्टिंग में मसला आ जाता है तो बाइक मिसिंग करता है। तो जब इसके अंदर यहाँ पर जब प्लग लगता है, तो जी हाँ दोस्तों, जब आप प्लग होल्डर को प्लग के ऊपर जब एडजस्ट करते हैं तो बाज़ औक़ात आप इसको खोखलापन हो जाता है, इसकी वजह से भी होल्डर ख़राब हो जाता है। जो ये आपके सामने जब इस तरीके से आप प्लग लगाते हैं तो यहाँ से खोखला हो जाता है, तो इसमें प्लग की जो चूड़ियाँ हैं वो गर्म होकर स्लिप हो जाती हैं। ये आपके सामने है। तो इसकी वजह से भी होल्डर जो आपको इससे वाज़े नज़र आ रहा है कि होल्डर ख़राब हो चुका है। और दूसरा मसला, जब यहाँ पर जंग लग जाता है तो उसकी वजह से होल्डर शॉर्ट हो जाता है और बाइक मिसिंग करता है। तो हमने होल्डर अच्छा लगाना है, इसको कर देते हैं हम साइड पे। तो जो ये होल्डर आपको नज़र आ रहा है, ये भी काफ़ी अच्छी कंपनी का है। तो आपको इस होल्डर के अंदर जो सामने जो इसका क्रॉस नज़र नहीं आ रहा, तो इसके अंदर जो नज़र आ रहा है, जो ये क्रॉस है, इसके अंदर भी होता है और ये ख़राब हो चुका है। तो ये होल्डर अभी तक ठीक है। तो हमने डालना है वाटर प्रूफ। तो इस होल्डर में पानी किस जगह से जाता है, जब आप वाटर सर्विस करवाते हैं तो इसकी यहाँ से रबड़ से इसके अंदर जब पानी चला जाता है तो इसके अंदर जंग आ जाता है। तो हमने जंग को ख़त्म करना है, होल्डर को हमने अच्छा लगाना है। तो अच्छा होल्डर कौन सा है, हमने वो लगाना है। तो यहाँ से आपको प्लग को भी दिखा दूँ कि प्लग ये कैच करता है कि नहीं। तो ये आपके सामने है, ये प्लग कैच करता है। ये होल्डर अभी तक ठीक है, ये देखें है। तो ये होल्डर काफ़ी स्लिप हो चुका है, ये प्लग को कैच नहीं करता। तो जी हाँ दोस्तों, ये है वो होल्डर जो वाटर प्रूफ होल्डर है। इसके अंदर ना ही वाटर सर्विस के दौरान पानी जाता है और ना ही जब आप बारिश होती है, बारिश में बाइक चलाते हैं तो ना ही बारिश के दौरान पानी जाता है और बाइक मिसिंग भी नहीं करता। तो ये काफ़ी अच्छी कंपनी का होल्डर है। ये है होंडा इटर्स का है। इसके जो ये है रबड़ है, ये टोटली रबड़ का बना हुआ है। तो इसके जो आपको शेप नज़र आ रही है, शेप आप देख सकते हैं इसकी कैसी शेप है। और इसकी शेप है, जब इसकी जो ये रबड़ है, ये रबड़ उतर जाती है, जो इसकी रबड़ है ये नहीं उतरती। तो ये जेन्युइन ही रबड़ का इस्तेमाल हुआ। तो यहाँ से आप जब इसको प्लग एडजस्ट कर देंगे तो इसके अंदर पानी जाने का कोई रास्ता नहीं है। तो गाइस, आपने जब भी होल्डर डलवाना है, जो इटलस होंडा का प्लग होल्डर डलवाएँ तो इंशाल्लाह ताला इसके लिए आपकी बाइक में पानी नहीं जाएगा। आपकी बाइक की जो पिक है, स्टार्टिंग है, बहुत अच्छी हो जाएगी। तो ये थी आज की वीडियो। तो गाइस, वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ताकि आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक रखिएगा अपना ख्याल।